आज हम आपको बताएंगे कि ज़ेब्रा फिंचेस में मटकियाँ कैसे इंस्टॉल करते हैं। सबसे पहले हमने ये नेस्टिंग मटेरियल लेना है। ये दुकान से इजीली मिल जाता है। और ये मटकी हमने इन्हें सबसे पहले खुद थोड़ी बहुत नेस्टिंग लेनी है कि ये मटकी के अंदर जाए। हमने तमाम मटकी में नेस्टिंग मटेरियल रख दी। इससे हमें ये फायदा होगा कि जो फिंचेस हमारी हैं वो जल्दी से जल्द एग ले कर देगी, उससे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। हम यह मटकी में नेस्टिंग कर रहे हैं। ये हम इसलिए कर रहे हैं ताकि फिंचेस को घोंसला बनाने में मेहनत ना करनी पड़े। ये काफ़ी लंबी है और इनको उठाना मुश्किल होगा। यह ऐसे